लास्ट वीक में मैंने एक पीसी बिल्ड की है और आपको भी बता दूँ कि अंडर 30,000 में आपको कैसी पीसी बिल्ड करनी चाहिए ऑफलाइन मार्केट से, होलसेल से। आपको प्राइस में प्लस में बता दूँगा और कौन सा पार्ट मैंने 30,000 वाला पीसी में लगाया है उसको भी मैं आपको बताने वाला हूँ। पहले आते हैं प्रोसेसर यानी AMD Ryzen। उसका मार्केटिंग प्राइस है 12,500 और मैंने होलसेल से लाया है गुवाहाटी लाखटोकिया। उसको मैं लास्ट में बताऊंगा ऑफलाइन मार्केट दाम प्राइस कम है या ऑनलाइन। 12,000 यहाँ पर लिखा है, तो आप ओरिजिनल में 12,500 नहीं लेंगे, उस थोड़ा कम लेंगे। मैं लास्ट में बताने वाला हूँ आपको। दिखा रहा हूँ प्रोसेसर AMD Ryzen, बहुत अच्छा प्रोसेसर है। 3.5 GHz, ग्राफिक्स भी अच्छा है, बहुत अच्छा है ग्राफिक्स। और मदरबोर्ड मैंने गीगाबाइट लिए है, गीगाबाइट A3200M S2H। ये बहुत अच्छा मदरबोर्ड है, उसको आप खरीद सकते हैं। उसका मार्केटिंग प्राइस है 6,000 रुपये। 6,000 नहीं लेंगे, थोड़ा कम लेंगे। और रैम मैंने 4GB लगाया, 4GB रैम क्रूकियल, और उसका प्राइस है 4,300। 4,300 नहीं लिए है, कम लिया है। यूपीएस 2 इयर्स वारंटी फ्रंट टच का है, बहुत अच्छा यूपीएस है। फोल्ड है आपका फोल्ड है 550 फोल्ड का है ये, और उसका प्राइस है 2300। लास्ट में बताने वाला हूँ इसमें क्या प्राइस ली है, दाम ली है। और आता है CPU क्लोरियन, उसको मैं बता दूँ। क्लोरियन का इस CPU कैबिनेट प्राइस ली है 1200 रुपये। और अब आते हैं मॉनिटर मैंने LG मॉनिटर, LG बहुत अच्छा पिक्सल, बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा। इसके दाम है 6,100 और उसका दाम कम है। और मैंने स्पीकर भी हम रखे, स्पीकर हाई साउंड के लिए नहीं, लोअर साउंड के लिए सुन सकते, गाना भी सुन सकते हैं।
उसका प्राइस है आप 900 899। और लास्ट में लीबोट लॉगिटेच का है, माउस भी वो पर दोनों मिलते हैं और प्राइस है आपका 1095 रुपये। और यही था मेरा पीसी का पार्ट्स। और अब देखते हैं मेरा कंप्यूटर। मेरा कंप्यूटर ये रहा, LG Logitech आईबॉल का है स्पीकर, फ्रेम में एनसिस, Asus disk drive Asus